नमस्कार दोस्तों, मैं सॉल्यूशन मास्टर गबलू, मेरा चैनल में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों आज हमने बात करेंगे, हम जब माइक यूज़ करते हैं, जो नॉर्मल माइक होता है 200-100 रुपये में जो नॉर्मल माइक मिलता है, उसी माइक में क्या होता है, कभी कभी हम जब यहाँ पे ऐसे करके लगा के बात करते हैं, उसके बाद जब एडिट करने जाते हैं तब देखना कॉं करके एक साउंड आता है। आप लोग जो फेस किया है ये साउंड को, उसको बहुत अच्छा तरीके से समझ में आ जाएगा। लेकिन किस प्रॉब्लम के लिए ये होता है, एक अभी सोच के देखा है? आज मैं आपको बताऊंगा जो ये प्रॉब्लम किस लिए होता है। दोस्तों ये जो माइक है, ठीक है, आप दूसरा माइक यूज़ करोगे, अच्छा माइक यूज़ करोगे तो नहीं आएगा। जैसे ये बोया कंपनी का माइक है, इसमें नहीं आएगा। कारण क्या है दोस्तों, ये जो क्लिप आपको दिखाई दे रहा है ना, एक क्लिप के साथ जो ये माइक्रोफोन का कनेक्टेड है, इस कनेक्टर क्या है, प्लास्टिक का है। मतलब इसके साथ इलेक्ट्रिसिटी कन्वर्ट नहीं होता। इलेक्ट्रिसिटी बोलिए वा मतलब त्वरित बोलिए, मतलब बॉडी टच जो होता है वो कन्वर्ट नहीं होता है प्लास्टिक होने का कारण से। लेकिन दोस्तों आपने जो नॉर्मल वाला माइक लेते हो ना, उसमें क्या होता है, एक वायर के साथ इसका कनेक्ट रहता है। आप लोग देखा होगा जो इसके साथ जो कनेक्ट है वो माइक वायर के साथ होता है। तो जब वो माइक को आप ऐसे कपड़ा के ऊपर में ऐसे करके लगाओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बढ़िया चलेगा। लेकिन प्रॉब्लम कब आता है, जब हम कोई ऐसे करके लगाते हैं, मतलब ऐसे मान लीजिए ऐसे लगा दिया, ठीक है, तो क्या हो गया, हमारे जो ये क्लिप है ये हमारा बॉडी में टच हो गया। बॉडी में टच हो गया, बॉडी के साथ ये माइक्रोफोन टच ऑटोमेटिक हो जाता है। जैसे ये बॉडी का टच हो गया तो माइक्रोफोन टच हो जाता है, तब ये आवाज़ आता है। मतलब सीधा हिंदी में बोलने जाओगे तो आपका बात यही है कि ये जो माइक है, माइक का बॉडी, आपका माइक का जो मतलब आयरन का बॉडी है, ये आयरन का बॉडी आपका बॉडी में, मतलब आपका बदन में टच हो जाएगा तो आपका वो साउंड आएगा। इसीलिए दोस्तों ये साउंड आपका आ रहा है तो आप कोशिश करिए हमेशा कपड़ा के ऊपर में इस तरीके का लगाने के लिए। आप ऐसे लगाओगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। कभी कभी क्या होता है, ऐसे पकड़ के भी हम बात करते हैं, उस टाइम भी क्या होता है, इस यहाँ पे पकड़ लेते हैं क्लिप में, तो भी सेम प्रॉब्लम होता है। और आपको बॉडी में टच करके लगाना ही है तो आप अच्छा कंपनी का लीजिए, जैसे बोया कंपनी हो गया, सॉरी अभी JBL आ गया, ये सब कंपनी का आप यूज़ करोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस कारण के लिए ये प्रॉब्लम आता है। तो दोस्तों मेरा चैनल अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के चैनल को एक लाइक कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।